मैं मंदसौर की जनता से, बाढ़ प्रभावित भाई और बहनों से अपील करता हूं, वो धैर्य ना खोएं, साहस ना छोड़ें, सुरक्षित स्थान पर शरण लें, सतर्क रहें। वो अकेले नहीं है, हम सब उनके साथ खड़े हैं। मेरी यशपाल सिसोदिया जी से अभी चर्चा हुई है, विधायक जी से, वो चिंतित है। मैंने मुख्यमंत्री जी से बात की है, कलेक्टर से बात की है और आग्रह किया है कि इस समय सरकार, प्रशासन, जनप्रतिनिधि और समाज सेवी, स्वयंसेवी संगठन सब मिलकर इस बाढ़ की परिस्थिति से मुकाबला करें। मेरी सभी समाज सेवियों से, समाज के हर भाई और बहन से प्रार्थना है कि इस समय जो हो सके बाढ़ पीड़ितों की मदद के लिए जरूर करें। संकट की घड़ी है। मैं स्वयं संकट की इस घड़ी में मंदसौर पहुंचना चाहता था, लेकिन कई जगह रास्ते बंद होने के कारण पहुंच नहीं पा रहा हूं। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि प्रदेश की 7.5 करोड़ जनता मंदसौर वासियों के साथ खड़ी है और निश्चित तौर पर इस संकट से हम निकलेंगे। धैर्य रखें, हम सब आपके साथ हैं।